ज्यादातर इंडियन सिटीज किसी न किसी रिवर के किनारे पर प्रेजेंट होती हैं। फॉर एग्जाम्पल, कोलकाता शहर हुगली रिवर के बैंक पर सिचुएटेड है। वहीं हैदराबाद मूसी रिवर के बैंक पर मौजूद है और आगरा और मथुरा जैसे शहर यमुना नदी के किनारे पर मौजूद हैं। श्रीनगर झीलम नदी के किनारे पर, पटना और कानपुर गंगा नदी के किनारे, वहीं गुवाहाटी ब्रह्मपुत्र रिवर के किनारे, अयोध्या शहर सरयू नदी के किनारे, लखनऊ गोमती रिवर के किनारे, कोटा शहर चंबल नदी के किनारे और उज्जैन शहर शिप्रा नदी के किनारे प्रस्तुत है। नाउ आप बताइए, अमरावती शहर किस रिवर के बैंक पर एग्जिस्ट करती है?